मुंबई का जो है ये मुख्यालय है। मुंबई महानगर पालिका मुख्यालय है। तो चेक पॉइंट पे है जो मुंबई का टर्मिनल जो है छत्रपति शिवाजी महाराज टर्मिनस जो रेलवे स्टेशन है वो फ्रंट पे ही है। इसके आगे का जो है लोग व्यू है ये छत्रपति शिवाजी महाराज टर्मिनस जो अंग्रेज़ बना गए, तो बहुत ही ज़बरदस्त व्यू है ये, बहुत ही अच्छा लग रहा है।